السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميد تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فعرض أكثرهم فهم لا يسمعون وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقرا من بيننا وبينك حجاب ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون صدق الله العظيم. محترم سامعین، قرآن مجید کے سورہ حامیم سجدہ کے ابتدائی پانچ آیات مبارکہ ہیں جو تلاوت کی گئی ہیں. قرآن مجید سورہ حامیم سجدہ قرآن مجید کی 41 سورت ہے اور یہ 24 بارہ ہے. یہ شروع ہو رہی ہے تو انشاءاللہ اس کا آغاز بھی بسم اللہ سے ہوگا. شروع اللہ کے نام سے جو رحمان الرحیم ہے. آگے آ رہی ہے آیت مبارکہ پہلے جو حروف کے مقدعات ہیں اس کے معنی اور مفہوم کو جو نامی علی نہیں بیان کیا گیا ہے. سورہ البقرہ کی پہلی آیت مبارکہ جو ہے اگلی آیت آ رہی ہے کہ تنزیل من الرحمن الرحیم. سب سے پہلے یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے کلام کا تعلق ہے. قرآن کس کا کلام ہے اور اپنے دو اوصاف انبیاء کا تعارف کروایا اپنے کلام کے ساتھ. چونکہ قرآن مجید کا جو تعارف ہے یہ اللہ کی کتاب ہے، اور جب یہ اللہ کی کتاب ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے بہتر اس کلام کا تعارف کوئی اور نہیں کروا سکتا. تو ایک آدمی جب اپنی کتاب لکھتا ہے تو پہلے مقدمے میں اپنی کتاب کا تعارف لکھتا ہے. یہی معاملہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس قرآن کا تعارف کروا رہے ہیں پہلی آیات دوسری آیات میں. اور تنزیل من الرحمن الرحیم، یہ قرآن رحمان اور رحیم کی طرف سے نازل کرنا کلام ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دو اوصاف بتائے گئے ہیں، رحمان اور رحیم. اور یہ قرآن مجید میں بڑے کثرت سے یہ دو اللہ کے اسماء جو ہے استعمال ہوئے ہیں، اللہ کا متعارف کروایا ہے. گویا کہ یوں سمجھ لیجیے آپ قرآن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جتنے بھی اسماء ہیں صفات، وہ دو یہ اسماء کے تحت ہیں. انما الہکم الہ واحد ہو الرحمن الرحیم. ایک مقام کے اللہ فرماتے کہ تمہارا الہ، تمہارا معبود صرف ایک ہے، وہ کون ہے؟ وہ رحمان و رحیم ہے. سنی کے پہلے وہی نازل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ اقرا بسم ربک الذی خلق، آپ پڑھیے اللہ کے نام سے. تو ظاہر ہے کہ اب اس کا عملی جو شکل ہے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن مجید کی تلاوت کے سلسلے میں. تو اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنی کتاب کا تعارف دو صفات، ایک رحمان اور ایک رحیم، تھوڑی سی اس کی جھلک دو صفات کی بیان کر کے تھوڑا تھا. ایک ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحمان، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذاتی نام. اس کے بعد دوسری اس کی صفت ہے رحیم، صفت ہے وہ نام اللہ کا ذاتی ہے. جب اللہ نے قرآن میں تعارف کروایا تو مشرکین عرب نے کہا کہ قال عمر رحمان، تو رحمان کیا ہوتا ہے؟ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ رحمان کیا ہے، اس کی صفات کیا ہے، اس کو سمجھنے کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن اس کی صورت نازل ہوئی سورۃ الرحمن. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ الذکر.
अगर रहमान को आप समझना चाहते हैं, रहमान कौन है, उसकी सिफात क्या है, तो आप सूरह रहमान पढ़िए। उसमें अल्लाह बताया है, दो मखलूकात का जिक्र किया है, इंसान और जिन्नात का, अल्लाह सुभान व तआला वहां पे जन्नतान, दो जन्नतों का जिक्र किया है, एक जन्नत इंसान के लिए है और एक जन्नत जिन्नात के लिए है। और उसमें किताब भी दो मखलूकात से है, कभी नहीं ये आलाई रब्बी को मान तकजीबा, ये दोनों मखलूक है कि तुम तो ऐ दो मखलूक तुम अल्लाह की दीन की नेमत को झुका हो। सूरह रहमान में अल्लाह तफसील हो रहा है, इसमें मुफस्सिरीन और खास तौर पे अरबी के माने में लिखते हैं कि रहमान जो है वो अल्लाह तबारक तआला का नाम है और ये दुनिया और आखिरत दोनों के मुताबिक अल्लाह इस्तेमाल किए हैं कुरान मजीद में। और ये रहमान काफिर मुस्लिम मुशरिक हर एक के लिए ये है अल्लाह, लेकिन रहीम का जहाँ तक ताल्लुक है उसमें खास तौर पर कुरान मजीद में बात बता दी गई है, तो ईमान वालों के लिए वो कान बिल मोमिनीना रहीमा, खास तौर पर अल्लाह ईमान वालों के लिए रहीम है। इसका छोटा मुख्तसर सा ताल्लुक ये भी करवाया गया, रहमान के माने ये है कि अल्लाह के कवानीन ये रहमान है, यानी जो कवानीन है दुनिया और आखिरत में ये अल्लाह तबारक तआला अपनी रहमानियत के असर बनाया है इसमें। और इसमें ये बात मुजमिल है रहमान के अंदर कि जैसी करनी वैसी भरनी, रहमान के अंदर ये बात मंजूर है कि चाहे वो नबी हो चाहे कोई भी क्यों ना हो, अल्लाह के कवानीन अटल है सबके लिए। दुनिया में आने के तरीके हैं, या भूख और प्यास का मसला है, रज और गम के मसले हैं, खुशी के बहुत सारे ऐसी चीजें, तो फरमाया कि अमल और रद्द अमल ये क्या है, रहमान का पात्र, तुम जैसा करोगे वैसा भरोगे, जैसी करनी वैसी भरनी, अगर तुम्हारे बुरे आमाल है तो जजा मिल के रहेगी, अच्छी आमाल है तो उसकी भी तुमको जजा मिल के रहेगी, ये कानून रहमान है। लेकिन कानून रहमियत ये है कि अगर बंदे से कोई खता गलती हो गई या गुनाह भी हो गया तो बंदा जब भी अल्लाह से तौबा इस्तगफार करेगा तो कानून रहमियत जब अल्लाह तआला को तआला क्या करेगा, उसे माफ करेगा, उसे सजा नहीं देता। तो ये है मुकाम बिल मोमिनीन रहीमा, अल्लाह सुभान व तआला दुनिया के अंदर है, हिदायत का मामला है, हिदायत का मामला भी अल्लाह तबारक व तआला के कानून रहमान के तहत मिलेगा। वो क्या है, यानी जो भी हिदायत की तलब रखेगा अल्लाह उसे हिदायत देगा, चाहे वो अबू जहल का बेटा हो, खुदा के दुश्मन का बेटा क्यों ना, अगर वो हिदायत की तलब रखता है तो हिदायत मिलेगी। लेकिन अगर ये एक नबी का बेटा है, अगर उसको हिदायत की तलब नहीं है तो उसको हिदायत नहीं मिलेगी। ये क्या है, कानून रहमान है। और इसकी मिसाल कुरान मजीद में देखते हैं कि अबू जहल का बेटा अकरमा रजी अल्लाह तआला, ये तो अबू जहल है बेटा ईमान वाले, और पैगंबर को देखते हैं कि अबू अलैहिस्सलाम पैगंबर का बेटा काफिर है, तो ये क्या है, अल्लाह का कानून है, जब तक हिदायत की तलब नहीं होगी उसको हिदायत नहीं मिलेगी, चाहे वो नबी की औलाद क्यों ना, ये कानून है अल्लाह तआला का। इसीलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी दिली तमन्ना थी कि आपके चचा ईमान ले आए अबू तालिब, लेकिन बहुत कोशिश किया उनकी ईमान नहीं आया, तो बहुत गलत थी आप, तो हम इसमें खसस ये कहा है स्कूल करते उलमा इकराम जाने नुज़ूल उसका यही है, अल्लाह के नबी की बहुत बड़े जा रहे हैं समझा आखिरी वक्त के सराहने बैठे हुए चचा आप सिर्फ मेरे काम में तक करना पड़ो ताकि मैं जवाब हो जाऊँ आपके लिए, इसको सही इस बात है, लेकिन उन्होंने कहा नहीं अपने बाप दादा की दीन को मानता। तो बहरहाल वहाँ भी आयत मुबारक का नाज़िल सूरह क़सस की, इन्ना का ला तहदी मन अहबबता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसे आप चाहते हैं उसे हिदायत नहीं मिलेगी, जिसे हम चाहते हैं उसे हिदायत मिलेगी, और हम हिदायत उसको देते हैं तो हिदायत की तलब रखता है। ये है कानून रहमान के लिए। कुरान मजीद में एक मुकाम पे आती है कि मुबारक सूरह मरियम में
इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने वालिद को दावत पेश किए दीन ईमान की, तो वहां पे जब आपके वालिद मोहतरम जब दायरे के दावत का बना रहा था, अभी तो हुज्जत पूरी नहीं हुई थी, उनके सामने बात रखते रहे उसके बाद फिर जो बात हुई वालिद साहब नहीं माने, वहां पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने वालिद को अल्लाह तबारक व तआला के जिस नाम से डराए वो रहमान है। अगर आप मेरी बात नहीं मानेंगे तो रहमान का अजाब आपको पकड़ लेगा और उस अजाब से आप नहीं बच सकते। रहमान नहीं, उसके अंदर रहमान के अंदर क्या है, अजाब देना, बदला देना, अदल इंसाफ कायम करना है। वो सूरह फातिहा में पढ़ते हैं ना, रहमान रहीम के बाद क्या आती है, उसके बाद वाली है अदालत आती है, मालिक यौमिद्दीन। तो अल्लाह के किस किस नामों की सिफत के तहत आई है, रहमान और रहीम के तहत आई अदालत, ये है अल्लाह सुभान व तआला। तो मैं ना एक मुख्तसर सा तारुफ के जो अस्मा का ही है, और उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला फिर कुरान का तारुफ करवा रहे हैं। किताबुल फुस्सिलत आयातु कुरआनन अरबिय्यन लिकौमिन यअलमून। किताब उर्दू लफ्ज अरबी में उर्दू में इस्तेमाल होता है आसानी के लिए आपको बोलो, फुस्सिलत ये भी उर्दू में इस्तेमाल होता है, इसमें तफसील आयात ये भी अरबी आयत है, निशानी कुरान कुरान अरबी अरबी लिकौम कौम यालमून, जो उर्दू जबान के जानने वाले हैं अगर वो गौर से पढ़ेंगे तो बहुत सारे ऐसे अल्फाज हैं अरबी के जो खुद समझ सकते हैं, थोड़ी सी अगर मेहनत कर ले तो उर्दू जानने वाले उनके लिए बहुत बड़ी सहूलत है कि कुरान को समझने के लिए। आप एक एक आयत पढ़ते हैं जैसे मैं बताऊँ आपके उर्दू में कौन से अल्फाज अरबी के जो इस्तेमाल हो रहे हैं, बहुत सारे कुरान में अल्फाज हैं जो हम रात दिन इस्तेमाल करते हैं, खास तौर इसीलिए कुरान को समझने के लिए उर्दू का तब्दे के लिए जितनी आसानी है चाहे दूसरे तब्दे के लिए उतनी नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो बहरा कुरान का जो ताल्लुक हुआ है इसमें हम ये आगे बढ़ने से पहले गौर कर लें, हमारे पास अल्लाह तबारक व तआला की सबसे बड़ी अगर कोई नेमत है वो क्या है, कुरान है, कुरान है। इससे बड़ी नेमत और कोई नहीं, अजीम नेमत, और ऐसी नेमत है अल्लाह इसको फरमाते हैं कि हम इस रात में नाजिल करें इसको, तो एक रात जो है हजार महीनों से बेहतर, इतनी बड़ी नेमत अल्लाह तबारक व तआला उम्मत मुस्लिमा को अता की है, इतनी बड़ी नेमत है। और ये अजीम नेमत है अल्लाह तबारक व तआला अपने इस कलाम की कसम भी खाया गया मुकाम के पढ़ते सुरह ज़ुख़रुफ़ में हामीम वल किताब मुबीन, हामीम कसम है इस कुरान की जो खुद ही किताब है, हर चीज को खोल खोल के बताने वाली किताब है कुरान, मुबीन फरमाया किताब मुबीन, इन्ना जअलनाहु कुरआनन अरबिय्यन लिक़ौमिन याक़िलून, हमने इस कुरान को अरबी जबान में नाज़िल किया, अरबी जबान में बनाया है ताकि इसके जो मुखातिब कौम है वो अरब है, ताकि वो कुरान को समझ जाए डायरेक्टली, उनका रब क्यों नाज़िल किया है किताब में, कुरान इंसानों की हिदायत के लिए अल्लाह ने भेजा, खुसूसियत के साथ कुरान को हम समझ के पढ़ना चाहिए। आज का ज्यादा जोर जो हम इसी के ऊपर दे रहा कि कुरान हम पढ़ते तो हैं तिलावत तो करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन हमारी 95% लोग कुरान को बगैर समझे की तिलावत करते हैं, उसकी उसकी तारीफ भी अपनी जगह है गलती में, उसके भी खैर बरकत उसके अपनी जगह है, इसका इनकार नहीं कि अल्लाह का कलाम है, लेकिन अगर वो कुरान मजीद को बगैर समझे के पड़ेगा तो उसकी जिंदगी में अमली तब्दीली नहीं आएगी कभी भी, जब तक किताब को समझ के नहीं पढ़ेगा कुरान को उसकी जिंदगी में अमली तब्दीली नहीं आएगी।
क्योंकि किताब में जो बातें बता दी गई है ना, जब तक उसको समझ में नहीं आए, क्योंकि आपको पहले समझेगा तो बाद में करेगा ना। तो हमारी कुरान की जो तिलावत है असलियत हमारी, पहली बात तो हम कुरान को हिदायत और अमल के लिए पढ़ते नहीं हम लोग। ये हमारी सबसे बड़ी बदनसीबी बदबख्ती समझी है। कुरान अल्लाह हिदायत के लिए नाजिल किया, उधर लिन्नास पढ़ाना, हम इंसानों की हिदायत के लिए किताब नाजिल कर रहे हैं। और हम पहले पढ़ कर अल्लाह से दुआ किए सूरह फातिहा में, हिदिना सिरात मुस्तकीम, कहा अल्लाह हमें तू सीधा रास्ता बता, सीधा रास्ता दिखा। ये दुआ की अल्लाह ने इस दुआ को कबूल किया, और कबूल करने के बाद अल्लाह तबारे को तरह अगली सूरत नाजिल किया, वो है अलिफ लाम मीम जारी कर किताब लाने वक्त जो किताब तुम मांगे थे हिदायत की, वो आ गई है तुम्हारे सामने। ये वो किताब है जिसमें कोई शक और शुबा नहीं, तुम्हारी हिदायत के लिए हुदल्लिल मुत्तकीन। और इस किताब में हिदायत है उन लोगों के लिए जो किताब पढ़े थे, किताब जिन कामों से मना किया उससे रुकने वाले बचने वाले। मुत्तकी के माने ये तो अल्लाह का डर है, और दर्ज मान ये है कि उससे जो कामों से किताब अल्लाह ने आपको रोका उससे रुक जाना, उसे कहते हैं कि मुत्तकी। किताब पढ़ने के बाद कुरान जिन कामों से आपको रोक रहा है, अगर आप उससे नहीं रुकेंगे तो ऐसे लोगों को कुरान मजीद से हिदायत नहीं मिल सकती। अल्लाह का फैसला है, यही वो किताब है जो तुम्हें सही और सीधे रास्ते की हिदायत देती है, जो तुमने मांगा था मुस्तकीम। अब जाहिर है जब सिरात मुस्तकीम क्या है, तो कहा क्यों ये सिरात मुस्तकीम हुआ, कुरान है। सिरात मुस्तकीम को कहां तलाश करेंगे आप, कि कोई शख्सियत है, बना शख्सियत है सिरात मुस्तकीम की, या बना जमात है, बना मसलक है, बना फिरका है, ये सिरात मुस्तकीम पे? नहीं, सिरात मुस्तकीम सिर्फ और सिर्फ कुरान, ये याद रखिए। हक सिर्फ कुरान है, यहदी मिल्लती हिय अक्वम। तो कुरान मजीद को हम गौर फिक्र के साथ, समझ के, तर्जुमे के साथ, तदब्बुर के साथ पढ़ना चाहिए। और कुरान मजीद के मुताबिक अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं, किताबुन फुस्सिलत आयातु, हम जो किताब में दिए हैं इस किताब की आयात क्या है, फुस्सिलत तफसील। अब अल्लाह सुभान व तआला की ये सुन्नत रही है कि अल्लाह ने जितने भी नबियों को भेजा जिस कौमों की तरफ, जो कौम जो जबान जानती थी उसी जबान में रसूल आए। ये आप सूरह इब्राहिम की पहले रुकू में पढ़ लीजिए, आप इसमें अल्लाह फरमाते हैं, वमा अरसलना मिन रसूल इल्ला बिलिसान कौमिही लियुबय्यिन लहुम। जितने भी पैगंबर हमने भेजा इस कौम की तरफ, उनकी अपनी कौमों की जबान में भेजा, क्यों, ताकि उन्हें बयान करें कोई भी उनकी अपनी जबान में, क्या अल्लाह ने क्या किताब नाजिल किया, क्या अल्लाह सुभान व तआला कसम खाते भी फरमाए किताब बेच मुहम्मद के ऊपर। और अल्लाह सुभान व तआला किताब फुस्सिलत आयातुहु कुरआनन अरबियन, इस कुरान की जो आयात है मुफस्सिल है, हर चीज को आपको बताया गया। यहाँ पे फरमाई बात अल्लाह सुबह हूद में फरमाते हैं, किताब उहकिमत आयातु सुम्म फुस्सिलत, किताब उहकिमत आयातु, ये किताब की जो आयात है सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने इसमें जो तरीका इस्तेमाल किया है सामने वाले को समझाने का, वो मुदल्लिल है, उसमें लॉजिक है बुनियाद उसकी। पहले आयात को मजबूत और मुहक्कम किया गया, उनके दलाइल को मजबूत किया गया। जो बात हम समझाना चाह रहे हैं कुरान से अल्लाह की बात को, सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला का तरीका यह है कि सामने वालों को बात करने के लिए, बात रखने के लिए सबसे पहले दलाइल होना चाहिए मजबूत, उसे कहते हैं वो कीमत आयातु,
फिर उसके बाद मुफस्सिल, उसके बाद तफसील। अब आयात है, आप जब तक के उसके मुसलिमात को सामने नहीं दिए, आप दलाल से गुफ्तगु नहीं करिए, आप इस्लाम की तफसील उसे बता ही नहीं सकते हैं। पहले तो गुफ्तगु होती ना भाई, सामने वाला उसकी फितरत को सामने रखते हुए उसको अल्लाह की बात समझानी पड़ेगी आपको, क्योंकि अल्लाह का जो कलाम है ना, ये वो बिल्कुल फितरत के ऐन मुताबिक। आप सूरह रहमान में बोल गया, अल्लाह तस्करा किया है रहमान को, कुरान का नाजिल करने वाला है, और कौन है? खलक अल इंसान। देखिए दो बातें एक साथ आ रही, जिसने इंसान को बनाया है उसी का कलाम, और जाहिर है जो इंसान को बनाने वाला अल्लाह है तो उसका कलाम जाहिर है इंसान की फितरत के खिलाफ नहीं हो सकता, तो बात गलत हो जाएगी। और फिर ये इंसानों के लिए नाजिल की, हुदन लिन्नास, इंसानों की हिदायत के लिए। तो इसीलिए हिदायत क्या है, गुमराही क्या है, हक क्या है, बातिल क्या है, सिरात मुस्तकीम क्या है, ये मालूम करना है उसी, और सिर्फ कुरान को हमें समझ के पढ़ना है। सबसे पहले हम ये तय कर लें कि अल्लाह की किताब को हम समझ के पढ़ेंगे, तर्जुमा पढ़ेंगे, बार बार पढ़ेंगे। सब किसी का भी पढ़ जाए, इसमें आप मशवरा नहीं देते, आप बल आलिम का पढ़ो, बल आलिम पढ़ो, आप जिस आलिम के मुंतकिद हैं, जिस पे भरोसा कर सकते हैं, आप तर्जुमा पढ़े। तर्जुमों के अंदर कोई गड़बड़ नहीं होती, बहुत कम होती होगी, तो आपको उसको बार बार पढ़े तो समझ में आएगा उसको। तो कुरान को आप समझ के पढ़ेंगे पहले, तो एक तो सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि आपका ताल्लुक डायरेक्ट से कलामुल्लाह से जुड़ जाएगा, कुरान से जुड़ जाएगा, पहली बात। दूसरी बात ये है कि जब आप कुरान को पढ़ते चले जाएंगे तो आपके जहन और दिमाग में कुरान की एक नूर पैदा हो जाए, आपके दिलो दिमाग में कुरान की रोशनी आ जाए, तो उस रोशनी को लेके आप बाहर चलेंगे। ये बात अल्लाह कुरान में सूरह इब्राहिम की इब्तदाई आयत अल्लाह फरमाते हैं, अलिफ लाम रा किताबुन अंजलनाहु इलैका लितुखरिजन नास मिन अज़ुलुमाति इलन नूर। ये नबी को फरमा रहे हैं अल्लाह, ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये किताब हम आपके ऊपर इसीलिए नाज़िल किए हैं ताकि इस किताब की आयात के जरिए से आप इंसानों को अंधेरों से निकाल के रोशनी में लाए। क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब ये हुआ कि कुरान के बगैर हम अंधेरे में, तो रोशनी लेना है तो क्या करना पड़ेगा आपको? कुरान। इसीलिए इसको क्या कहते हैं? नूर। पूरी जन्नत से बिना जुलुमा की इधर नूर, जुलुमा अंधेरा, नूर रोशनी, तो कुरान की रोशनी इस किताब के जरिए। तो अब आपको बात समझ में आएगी, कुरान पढ़ते रहेंगे पढ़ते रहेंगे, आप अल्हम्दुलिल्लाह आपके जहन दिमाग के अंदर कुरान का एक विजुअल आ जाएगा, कुरान का एक नूर आ जाएगा। फिर उसके बाद सारे कि कोई भी बात अगर गलत कर रहा है तो आप दुनिया में कुरान की भी बात होगी, अरे भाई मैं तो कुरान में ऐसा पढ़ा ही नहीं, ऐसा बोल रहा था, तो आप क्या करेंगे सामने वाले की बात को? नहीं नहीं गलत, क्या भाई कुरान तो गलत नहीं है, तो मैं तो कुरान में ऐसा पढ़ा हूँ, ऐसा कैसा पढ़ रहा हूँ, गलत बात है, इसकी बात गलत है। तो आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस पैदा हो जाएगा, तो आप मौलवी से भी मुक्ति हो जाएंगे थोड़ी देर के लिए, वही फैसला करेंगे आप थोड़ी देर के लिए, भाई ये बात तो गलत है, आप मैं तो कुरान में पढ़ा हूँ ये बात, इसके खिलाफ जा रही आपकी बात, फैसला आ जाएगा। अल्लाह कुरान में क्या बोलना था, कुरान की सिफत क्या बोलना था, एक सिफत है कुरान की जो पानी से पूरी सूरत नाजिल हुई, और उस सूरत शुरू होती है तबारक الذي نزل القرآن على عبده ليكون للعالمين نظيرا, बाबरकत है वो अल्लाह की जात जिसने अपने बंदे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर इस किताब यानी कुरान को नाजिल किया, ताकि इस किताब के जरिए से सारे आलम को आप मुतनब्बे कर सके आप क्या नाजिल किया। वो फुरकान का नाम इस्तेमाल किया, तो कुरान है फुरकान, फुरकान के माने क्या है? फुरकान के माने हैं हक और बातिल को अलग करने वाली किताब, सच और झूठ को अलग करने वाली किताब, हिदायत और गुमराही को छान के रखने वाली किताब, इसे कहते हैं कसौटी।
आपके पास कोई बात आई तो आप वो बात को कहां जाएंगे, सही है गलत है कुरान में कसेंगे उसे आप। इसीलिए कुरान को फुरकान था, जिसके माने कसौटी के जांचा जाएगा, इसको माने नूर के, इसकी रोशनी में देखा जाएगा। और कुरान के नाम फरमाएंगे मीजान, मीजान है, मीजान के माने तोड़ने वाली किताब, यानी इसमें तोड़ा जाएगा हक और बातिल को, जांचा जाएगा इसके अंदर। इसको फरमाया किस किताब का एक नाम है बुरहान, के माने दलील के, दलील इस किताब से दलील लाना पड़ेगा हम बात के लिए आपको। खाली इससे कहा गया नहीं चलते, बला साहब को दिए, बला साहब को दिए नहीं चलते, बला मुफस्सिर साहब को दिए नहीं चलता, बल्कि फरमाया कि किताब ये बुरहान है, कुरान के माने दलील, तो दलील कुरान से लानी पड़ी है। और वाज और नसीहत की भी मिसालें कुरान वाले वाजे कर दिया, इस किताब के मुताबिक कहीं आपको तबलीग करना है, वाज करना है, बात को समझाना है, तो क्या करना पड़ेगा आपको? कुरान मजीद में आयत मुबारक आई सूरे आपके अंदर इशारा फरमाते हैं अल्लाह के नबी को मुखातिब करके, ذکر بالقران من يخاف وعيد, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इस कुरान मजीद के जरिए से लोगों को नसीहत कीजिए कि वईद से डरते हैं। तज़कीर नसीहत, ذکر بالقران, बिल्कुरान के जरिए से नसीहत होना, क्योंकि अल्लाह के कलाम में वो असर है, वो तासीर है, ये इंसानों के दिलों के ऊपर हमला करता है, इंसानों के दिलों के ऊपर जो ताले पड़े हुए हैं उसको खोलता है कुरान, इंसानों के दिलों दिमाग के ऊपर जो जंग लगा हुआ है ना उसे उतारता है कुरान। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इस कुरान के मुताबिक भी आपने फरमाया नहाजी उलू तस्तव कमा यस्तव हदीद इजा असाबहु अलमा, जिस तरह लोहे को पानी लगने से लोहे के ऊपर जंग आ जाता है उसी तरह इंसानों के दिलों के ऊपर भी जंग आ जाता है। तो सहाबा इकराम ने पूछा कि खैर वो लोहे पे जंग आया था हमको मालूम है कैसा करना है, लेकिन आप जो फरमा रहे हैं कि दिलों के ऊपर जंग आ गया तो क्या करना पड़ेगा, उस जंग को कैसे निकालना पड़ेगा, कैसे उतारना पड़ेगा, उसे अल्लाह के नबी से पूछा था ओमा जिला हुआ या रसूल अल्लाह, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि देखो उसके दो नुस्खे हैं सिर्फ, ओमा जिला हुआ या रसूल अल्लाह आपने फरमाया कि दो नुस्खे हैं दिलों के ऊपर जब जंग आ जाता है तो उसको उतारने के दो नुस्खे, क्या है दो, तिलावत कुरान और जिक्र मौत, कुरान को पढ़ते रहो पढ़ते रहो और मौत को हमेशा याद रखो, ये दो चीजें हैं जो तुम्हारा दिल मुर्दा होगा तो जिंदा हो सकता है और तुम्हारे दिलों के ऊपर जंग लगा हुआ है वो दूर हो सकता है। उसके बात बताई है। और दूसरी बात भी आपने एक बात फरमाई थी, देखो क्योंकि कुरान अल्लाह का कलाम है और इसके दिल में कुरान नहीं है या कुरान की आयात नहीं है, कुरान का इल्म नहीं है, वो तो वीरान धरा नहीं कर उजड़ा हुआ वीरान घर, वीरान घराने में क्या होता है, बड़ी बड़ी हवेलियां है लेकिन वीरान आबाद नहीं होगा, दिल आबाद रखना है तो कुरान पढ़ो, दिल को वीरान करना है तो कुरान छोड़ो। तो सुवीरान से तादीर किया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और बेहतरीन किसकी इंसान की तारीफ क्या की जाती है, बेहतरीन इंसान इंसान की तारीफ क्या की रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, छोटी सी हदीस خيركم من تعلم القرآن وعلمه, تم میں سے بہترین آدمی وہ ہے جو قرآن کا علم خود حاصل کرے اور یہ علم دوسروں کو بھی دے, دوسروں کو بھی سکھائے, دو باتیں فرمائے, تو خود بھی قرآن سیکھنا قرآن کا علم اور سیکھ کے خاموش بیٹھا نہیں ہے, اسے کیا کرنا ہے دوسرے کو بھی ہے خاموش بھی بڑھ گیا تو انہیں بھی خیر نہیں ہے, अल्लाह ने जिसको खैर नवाजा उसको बात करना तो तकसीम करना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, अल्लाह देने वाला है, अल्लाह युती व अल्लाह खासिमुन, अल्लाह देने वाला है और वो तकसीम करने वाला, क्या मतलब हुआ, अल्लाह ने आपको इल्म दिया है और ये आप ये इल्म पूरी उम्मत को दे दिया,
पूरे इंसान तक पहुंचाना है, ये जिम्मेदारी है। ये एक मुसलमान की जिम्मेदारी है खास तौर पर। याद रखिए दूसरी हदीस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आती है, तलब العلم فريضة على كل مسلم, हर मुसलमान के ऊपर, हर मुसलमान के ऊपर इल्म दीन का हासिल करना फर्ज عین है। और इल्म दीन आप बोलेंगे तो सबसे पहले कुरान है, और रहमान अल्लाह मन कुरान अल्लाह मन इंसान मालम जानम, यही है कुरान असल में। यहाँ दीन है, यहाँ ईमानियात है सर। अगर ये कुरान से भाफिर रहेंगे तो आज भी क्या जुम्मत की हमारी इलाके में होगी। हमारी वादों नसीहतों में से कुरान निकल जाए नहीं के बराबर कुरान। ये तकरीर के ऊपर वास के ऊपर कोई एक आध आए पढ़ते थे, उसके बाद घंटे दो घंटे की तकरीर उनकी पूरी खिलती रहती रहेगी। उन्हें क्या बोला, एक से वो से वो किताब ये किताब उन्हें ये वो कुछ अपनी बातें यही चलते रहते। वहां पूरी मस्जिद दो घंटे का वाद बयान पूरे का पूरा किसे गाने के हवाले हो गया, इधर उधर भटक गया, कुरान है नहीं वहां। जबकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक नबी ने, नबी के मुताबिक अहकाम दिए। कुरान में चार मरतबे मुकाम की आयत मुबारक आई है, वो क्या है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक है, वो आपके फर्ज मनसब में है, फराइज में से है। और आप इस किताब के जरिए से उनकी तरबियत करना, उनका तज़किया करना, वो युज़क्कीहिम। और तीसरी बात, वो युअल्लिमुहुम किताब, आप इस किताब कुरान की तालीम देना उन्हें। और चौथी बात, والحکمہ, حکمت سکھانا انہیں, عقلمندی کیا ہے, فلاح کیا ہے, نجات کیا ہے, اخلاق کیا ہے, کردار کیا ہے, انسانیت کیا ہے, یہ سب آپ سکھانا آپ کے فرض میں سے, اور کتاب اللہ سے سکھانا ہے ساری بات جو اللہ نے آپ کو سکھایا ہے۔ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ إِنَّ فَضْلَ اللَّهِ عَلَيْكَ كَبِيرًا۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کو ہم نے وہ کچھ سکھایا ہے جو اس سے پہلے آپ نہیں جانتے تھے, نبوت سے پہلے اس کتاب کے ذریعے سے آپ کو سکھایا گیا۔ وہ یعلموں کا معلوم تھا کن تعلق آپ نہیں جانتے تھے, وہی کیا ہے, ایمان کیا ہے, دین کیا, آپ کو معلوم نہیں تھا۔ ماں کن کا تدریم الکتاب والا ایمان ولیکن جعلنا ونحدی ایمان نشاہ عبادنا۔ یہ بات ٹھیک ہے غلام نے مہر سوچا کہ آپ کو ایمان کیا ہے نہیں معلوم تھا, ہم بتا ایمان کسی کے لیے۔ تو اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بھی اس کتاب کو نازل کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے اوپر جو میں نے جو فرائض قرار دیا بنیاد اس میں قرآن ہے۔ اور خاص طور پر رسول کو مخاطب کے یہ بات کہی ہے صبح خصص کے اندر, ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی ما عدت, اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے اس قرآن کو آپ کے اوپر فرض کیا, فرض عین ہے ایک مسلمان کے لیے قرآن کا سیکھنا سکھانا, سمجھنا سمجھانا, اس کے مطابق زندگی گزارنے کے احتجاج کا کوشش کرنا سب سے پہلی بات۔ تو قرآن کو سمجھ کر پڑھنے کی ہمارے ذہن میں دماغ میں ہے کہ جب قرآن پڑھ کے ثواب مل جائے یہ چکر ہم کو جناب جاری بہت پورا کر کریں گے۔ جب تک قرآن کو آپ سمجھ کے نہیں پڑھیں گے, یہ تو قرآن مجید میں بھائی یہ ہے, اسی لیے اس کو ایک آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی, کتاب فصلت آیات قرآن عربی لقوم یعلمون, تفصیلات دی گئی قرآن, مفصل باتیں بتا دی گئی قرآن کے اندر, ایمان کی باتیں, ہدایت کی باتیں, حلال و حرام کی باتیں, آخرت کی باتیں بہت ساری۔ اور جہاں تک معاملہ شرعی امور کا ہے یہ تو زیادہ طور پہ آپ کو سنت رسول اللہ میں ملے گی, آپ کو عملی زندگی میں ملے گی۔ کہ جہاں تک معاملہ بنیادی تعلیمات کا ہے اس کے تفصیلات قرآن میں ملے گی, قرآن میں ملیں گے, حلال حرام کے قرآن میں ملیں گے, ایمانیات کے قرآن میں ملیں گے, آخرت کے قرآن میں ملیں گے آپ کو۔ لیکن معاملہ جب شریعت کا آتا ہے خاص طور پر وہاں پہ آپ کو سنت رسول اللہ, وہاں آپ کو وہاں پر اسی لیے وہ یعلمہم الکتاب والحکمۃ, یہ بات بھی ہے کہ کتاب کی باتیں بتائیں گے اور حکمت شریعت کے ساتھ شریعت جو باتیں بتا دی گئی اور قرآن کے مطابق یہ بات کہی گئی۔ سورہ انبیاء کے اندر
وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ यकीनन हम तुम्हारी तरफ एक ऐसी किताब भेजे हैं, तुम्हारी तरफ हमारी तरफ अल्लाह ने एक ऐसी किताब भेजी है, बड़ी अल्लाह की मेहरबानी हमारे ऊपर देखी है। उसके आगे जुमले में अल्लाह ये नहीं फरमाता कि इस किताब में मेरा जिक्र है, अल्लाह फरमाते हैं ये किताब तुम्हारे लिए हम भेजे हैं, फी ही ज़िक्रुकुम, इस किताब में तुम्हारा जिक्र है। इसका जिक्र है इसमें हमारा जिक्र है, इंसानों का जिक्र है। बताया अल्लाह तुम क्या थे, कहाँ थे, कहाँ थे, कहाँ थे, क्या उम्र है आपकी, 60 साल, कहाँ थे इससे पहले, क्या था, थे इसी से क्या कुछ भी करके उम्र बताएगा मेरे साथ, उससे पहले क्या था, तुम्हारे पैदा होने से पहले, आदम से पैदा होने से पहले, आदम ने जिस वक्त बनाए उस वक्त कयामत तक आने वाले आखिरी इंसानों की अरवाह को जिंदगी भी बनाए और पूरे अरवाह से हम यह किए अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार तुम्हारा रब हूं या नहीं, मालूम बना सबने कहा, उसने फिरौन था अबू जहल था हमन सब थे, अल्लाह तू ही हमारा है। फिर उन अरवाह को अल्लाह तबारक व तआला फिर दायरे की तकलीफ की शक्ल में अब आया, आवाज होता है उसका कुछ फेस इंसान अब बनता है, फिर ना पता देखो तुम्हारा बनाने वाला कौन है, क्या थे तुम, कुछ पर थे आज की देर तक, तुम आज की देर से निकाल रहा था तुमको, तुम्हारा लड़कपन है, तुम्हारा बचपन है, तुम्हारी जवानी है, तुम्हारा बुढ़ापा है, तुम्हारी मौत है, फिर जिक्रुकुम, इस किताब में जिक्र है, तुम्हारी पैदाइश का जिक्र है, तुम्हारे रिश्ते का जिक्र है, तुम्हारे हमल का जिक्र है, तुमको मुंह से निकालने का जिक्र है, तुम्हारे बचपन का जिक्र है, माँ के दूध का जिक्र है, तुम्हारे जो तुम माँ के सीने से चिपटे हुए थे टिपटे हुए थे वो जिक्र है, तुम्हारी जवानी का जिक्र है, तुम्हारे बुढ़ापे का जिक्र है, तुम्हारी मौत का जिक्र है, तुम मौत के बाद कहाँ जा रहे हो उसका जिक्र है और मौत के बाद क्या होने वाला है उसका जिक्र इसके अंदर है, तीन ही जिक्रों को, और फिर ये सब करने के बाद तुमको भेजा क्यों गया, क्यों भेजा गया जमीन के, तो तुमको करना क्या है, उसका जिक्र कुरान में है पूरे का पूरा, तीन ही जिक्रों को। उसके बाद अल्लाह सवाल करता अफला ताकिलून, क्या तुम्हें दिली की अकल नहीं, क्या तुम्हें दिली समझ नहीं है, जो किताब तुम्हारे लिए भेजी गई है, जो किताब तुम्हारे लिए भेजी गई है और तुम उस किताब से आते हो, तो कुरान असल है, तो कुरान को जब तक नहीं समझ के पढ़िए हम उस वक्त इल्म नहीं आएगा, इल्म बनते रहेंगे लोग एक दूसरे को खुद मुसलमान होते दूसरे को मुसलमान काफी बोलते हैं, यही हो रहा है, क्या हो रहा है, क्योंकि कुरान कौन सी किताब है, कुरान मुत्तहिद करने वाली किताब है या मुंतशिर करने वाली किताब, एक सवाल का जवाब चल रहा है, उम्मत कुरान क्या खास तौर पे उम्मत है मुस्लिम आम इंसान छोड़ो उससे पहले, क्या ये कुरान मुत्तहिद करने वाली किताब है या मुंतशिर करने वाली किताब, सारे दुनिया का यही जवाब है नहीं मुत्तहिद करने वाली किताब, फिर मुंतशिर क्यों है, क्यों आखिर में दूसरे को काफी बोल रहे हैं, इसलिए जो है कि कुरान छोड़ दिया है, कुरान नहीं पढ़ रही है, तो खाली उलमा उनके उनके वाद मस्जिदों में चल रहे हो तो भटक रहे उठा हुए, अगर वाकई में पूरी उम्मत कुरान पकड़ लेती बात ऐसे हो कि अकील लाई कर लिया बोला तो पढ़ रहा हूँ, तुम सब मिलकर अल्लाह की रस्सी के कुरान को मजबूत पकड़ लो बोला तो पढ़ रहा हूँ, तफरे अमल डालो गुमराह मत करो इंतशार मत करो, इंतशार क्यों होता है इंसानी बातों में, मेरी बात आपसे नहीं मिलती आपकी बात मेरे से नहीं मिलती, मेरे बाप मौलाना की बात अलग है आपके मौलाना की बात अलग है, तो मना करो भैया ये बात ना आपके मौलाना की ना मेरे मौलाना की है, ना मेरे बाप की ना आपके बाप की है, ये बात अल्लाह की है,
किताब है, वो सारे कबाइल जो अरब में एक दूसरे के खून के प्यासे थे, अल्लाह कुरान में फरमाया अल्लाह की नेमत है कि तुम दुश्मन होने के बाद इस कुरान की नेमत की वजह से तुम चुप के सब मुत्तहिद हो गए। तो वज़कुरु नेमत अल्लाह यज़कुरुकुम आदा, अल्लाह की इस नेमत को याद करो कुरान की, तुम एक दूसरे के दुश्मन थे, इस नेमत के जरिए से अल्लाह फरमाया कुलूबिकुम, अल्लाह ने तुम्हारे दिलों के अंदर उल्फत डाल दी, मोहब्बत डाल दी। इन किताब की वजह से वो लोग दुश्मनियां खत्म करे, इख्तलाफ उनके खत्म हो गए, इंतशार उनका खत्म हो गया, अपने आप को किताब के हवाले करके वो लोग आज जो कुछ भी हो रहा है कुरान को छोड़ने की वजह से सब अपने अपना तजर्बा बना लिया। आओ भाई तुम मेरे पास आओ, हमारी नमाज में हमारे मसलक में यही चल रहा, तबलीग बोले तो यही चल रही जाती है। ये क्यों हुआ? कुरान को छोड़ने की वजह से हो रहा, मैं होना झगड़े फसादा नफरत ये सब किताब को छोड़ने की वजह से, इसीलिए हमें किताब को पढ़ना है, समझ के बेसिक है कुरान की असल। क्योंकि कुरान में अल्लाह तबारक का एक सवाल कर सूरह मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अगर छे के लिए मुशरिकीन के मुताबिक किया हम आयत के मुखातिब वो लोग थे, लेकिन आज हम सब ऐसे क्या आयत है वो, अफला यतदब्बरून अल-कुरआन अम अला कुलूबिन अक्फालुहा, क्या ये लोग कुरान सुनते हैं तो सुनने के बाद गौर क्यों नहीं करते हैं? कुरान सुनते हैं पढ़ते हैं फिर गौर क्यों नहीं करते? तो अल्लाह क्या फरमाया, अम अला कुलूबिन, या इनके दिलों के ऊपर अखबार व ऊपर लगे हुए, ऐसी तथ्य इस्तेमाल कर पड़ा है, खुल रहे हैं गूगल है खुल रहे हैं, जब दिल के ऊपर जो ताला वो नहीं खुलेगा तो कुरान दिल में उतरेगा कैसे? अरे अलग तो करेगा कुरान, तो अच्छी तलबी रहेगी अच्छी खिलत रहेगी जो रहेगा, लेकिन ये सिर्फ जबान करेगा अलग के नीचे नहीं उतरेगा, क्योंकि वो दिल पर ताला पड़ा हुआ, जब तक और फिक्र नहीं करेंगे आप कुरान, चाहे पढ़ो चाहे सुनो, दोनों सूरतों में आप क्या पढ़ रहे हैं और करना पड़ेगा, और क्या सुन रहे हैं उसके ऊपर कान लगाना पड़ेगा। इसीलिए तो कुरान मजीद के मुताबिक ने बात कही थी सूरह आराफ में, वइदा उरिअ अल-कुरान फस्तमिउ लहू वअंसितु लअल्लकुम तुरहमून, जब तुम्हारे सामने कुरान पढ़ा जाए तो पूरी तवज्जो के साथ सुनो। क्या कहता अल्लाह ने कलाम के ऊपर, क्योंकि आपको अहम बात होती है आप ये बोलते हैं या फलाम है या कलाम उबारा जाता है, कहीं हम बैठे में रहते हैं तो यूर अटेंशन प्लीज बोल के आपका प्लेट रेडी हो गया, या फलाम साहब आइए आप जना के आपके बॉडी करवाइए, मुझे जैसे आपका नाम में बना हुआ उनसे बैठ जाते हैं, नाम लेते आप उठाते ठहर जाते काम कर लिया, अरे भाई मुझे कोई बुला रहा मुझे कोई मुखातिब कर रहा, अल्लाह वही बोल रहे हैं कि ये तो कलाम आपको तो सुनने बैठे हुए या सुन रहे हैं वो या पढ़ रहे हैं, अंशितु गौर से सुनो और खामोश हो। दो बातें फरमाई, एक है गौर से सुनो, इस्तमिउ ये अरबी के जो जुमले है ना, एक इस्माउ इस्माउ के माने सुनो, इस्तमिउ पूरे गौर से सुनो, जहाँ ते का इजाफा हो जाता है तो कवाद के जवाब चित में उसके अंदर ये बलागत पैदा हो जाती है, सुनना नहीं है पूरे गौर से सुनना है, फिर उसके बाद वन से तो खामोश लाल तो हम उठा के तुम करेंगे और दूसरे में माफी फरमाया सुबह स्वाद भी किताबों में मुजल्ला हूँ लेकर मुबारक हूँ लियतदब्बरू आयातिही व लियतज़क्करा उलुल अल्बाब, हम ये बाबरकत किताब आपकी तरफ नाज़िल किए हैं भेजे हैं कुरान, क्यों भेजे हैं? लियतदब्बरू आयातिही, इसकी एक एक आयत के ऊपर आपको गौर करना है, गौर करना है, रफ पढ़ना नहीं खाली या खाली हम सुन के आने नहीं, आपको खुद पढ़ना है,
लियतदब्बरू आयाती, इसके आयात पे तदब्बुर करना, तफक्कुर करना और फिक्र करना, क्या सुने क्या बात अल्लाह बोल रहे हैं। लियज़्ज़करू उलुल अल्बाब, जब गौर फिक्र करेंगे आप उसके अंदर से जो नसीहत आपको मिलेगी, जब कुछ अकल वाले बड़े उसको बराबर करेंगे। ना समझा आपने किताब, लेकिन जिसकी किताब है वो कुछ समझा रहा है, इसको कैसे पढ़ना है, इसको कैसे सुनना है, इस किताब के तालुक से। अगर अल्लाह ने इसे बताया वैसे नहीं सुनेंगे, वैसे नहीं पढ़ेंगे आप, ना सुनने वाला कुछ नहीं, कुछ नहीं। जिस नबी के ऊपर ये हुक्म नाज़िल किए गए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर आपको क्या हुक्म दिया गया, अब सूरह मुज़म्मिल पढ़िए, या अय्युहल मुज़म्मिल कुम लैला इल्ला क़लीला निसफ़हु अव इन्क़ुस अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला। हुक्म ये दिया जा रहा है कि रात को उठिए आधी रात, आधी रात से कम या आधी रात से ज्यादा, और करो क्या, उठ के कुरान पढ़ो। कैसे पढ़ो, रत्तिलिल क़ुरआन तरतीला, आहिस्ते आहिस्ते रुकते रुकते इस अल्लाह को पढ़ो। मतलब क्या, और फिर करते हो कुरान मजीद की तिलावत, उसके ऊपर और फिक्र, आप अपना उड़ना बिछड़ा बना लेंगे। यही किताब है जो आपकी रहनुमाई करने वाली है, यही किताब है जो आपको गुमराह से निकालने वाली है, यही किताब है हम और वाजिब के अंदर आप तमीज करने की सलाहियत आपके अंदर पैदा करने वाली है, यही किताब है जो आपकी दिलों के जो गुमराह है उसको दूर करने वाली है, शिफाओं की नाम शुरू है, तुम्हारे सीनों में जो बीमारियां हैं यही किताब है, वो बीमारी किताब से दूर होने वाली है। और जब तक इस किताब को तुम गौर फिक्र से नहीं पढ़ोगे तुम्हारी जिंदगी में तब्दीली नहीं आएंगे, तुम किताब की बजाय लोगों के दामन पकड़ने के चक्कर में रहेंगे, उनके पीछे उनके पीछे भागोगे। तो कुरान तुमको सीधे रास्ते की हिदायत दे, कुरान को गौर फिक्र के साथ पढ़ना, तदब्बुर के साथ पढ़ना, उसको तदक्कुर। इस कुरान के मुताबिक अल्लाह फरमाते हैं कुरान में, फिर मैं दो तीन मकाम चार पांच मकाम की आयत करीमा नाज़िल पढ़, मैं एक आयत पढ़ता हूँ सूरह ज़ुमर की, वलकद ज़रबना लिन्नासि फी हाज़ा अल-क़ुरआन मिन कुल्लि मसल, हमने इस कुरान में इंसानों को समझाने के लिए जितने भी तरीके हो सकते थे सब इस्तेमाल करे, मिन कुल्लि मसल, हर मिसाल से हम समझाए, जो बात में हम बोल रहे हैं अल्लाह फरमा उसके मिसाल दिए समझा उसे, अल्लाह अकेला है बगदौला तो उसकी मिसाल ही अल्लाह क्या है, आखिर तो उसकी मिसाल ही अल्लाह तबारक है, फरिश्ते हैं उनकी मिसाल है, उनका पवन क्या उसकी दात हो गया अल्लाह किताब में उनकी मिसाल दिया बिल्कुल भी मसल। उसके बाद क्या बोला, लाल्लहुम यतज़क्करून, क्यों बोला है लाल्लहुम यतज़क्करून, क्यों बोला ताकि तुम नसीहत हासिल कर सको। अभी जिस किताब के मुताबिक अल्लाह कुरान में फरमाया सूरह कहफ में, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अंज़ल अला अब्दिही अल-किताब वलम यज़अल लहु इवजा, तमाम तारीफ अल्लाह के लिए है, अल्लाह ने अपने बंदे के ऊपर एक ऐसी किताब नाज़िल की है जिस किताब में कहीं भी कोई तरह नहीं, मेरी बात में आपकी बात में मोहसाब की बात में मौलवी की बात में मुफ्ती की बात में गलतियां फिर बहुत हो सकते हैं, लेकिन अल्लाह का इल्म है कुरान, अल्लाह पर इस किताब में कोई ऐसी बात नहीं है जिसके अंदर कोई नफ्स निकाल सके, कोई देर हो, वलम नजअल लहु इवजा, ऐसी ऐसी नहीं है बातें, कहीं कुछ ऐसा नहीं है, क्योंकि कुरान अल्लाह का इल्म है। क्या है कुरान, अल्लाह का इल्म है, और अल्लाह का इल्म हमेशा कभी नाकिस नहीं होता, महदूद नहीं होता, पुराना नहीं होता, अल्लाह का इल्म लामहदूद होता है, अल्लाह का इल्म को ढूंढता है अल्लाह तबारक व तआला, पूरी कायनात उसकी तख्लीक करता है, कायनात के समंदर के किनारे पे रेत के जितने ज़र्रात हैं वो अल्लाह के इल्म में, कायनात के अंदर जितने दरख्त हैं दरख्तों के पत्ते हैं वो अल्लाह के इल्म में, और कौन सा पत्ता कब दरख्त से जुड़ रहा है वो अल्लाह के इल्म में, कौन सा पत्ता कितनी देर हरकत कर रहा है वो अल्लाह के इल्म में है,
यह अल्लाह है, उसका कलाम है कुरान, उसका इल्म है कुरान। हर एक की बात गलत हो सकती है, हर एक की बात गलत हो सकती है, बड़े से बड़े मुफ्ती बड़े से बड़े आलम की लफ्ज़िश खा सकता है, लेकिन कुरान अल्लाह की किताब है, इसमें कोई गलती नहीं हो सकती। इसलिए हक के मामले में, सही और गलत के मामले में हमको कुरान की तरफ आना पड़ेगा, सही क्या है गलत क्या है। और वो शऊर अगर पैदा करना है आपको कुरान समझ के पढ़ना पड़ेगा। बहुत सारी बातें आज हमारे मुसलमान भाषण में ऐसे हैं जो कतई कुरान के खिलाफ है, जो उनको दीन समझ के कर रहे हैं, लोग बोल रहे हम करते चले जा रहे हैं, लेकिन जिस दिन कुरान को शऊर के साथ पढ़ेंगे, गौर फिक्र के साथ पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह आपको खुद समझ में आ जाएगा कि कुरान क्या कह रहा है और माशिया किधर जाना, हम किधर जा रहे हैं। कुरान की महिमा करें, कुरान के मुताबिक फरमाएं, कुरान इमाम मुबीन, कुरान क्या है इमाम मुबीन, ये तुम्हारा इमाम है, तुम्हारे सामने है, हर चीज को खोल के बताने वाला है तुम्हारे आगे की बातों को कुरान, इसीलिए इमाम मुबीन का। और ये कुरान जिंदों के लिए मुर्दों के लिए नहीं है, जिन्हें रखा ये गलत तसव्वुर ये पैदा हो गया हमारे पास कि कुरान मजीद की तिलावत ज्यादा तौर पर आज हमारे पास मरहूम के लिए करते हैं, उन्होंने मर गया उनकी ज्यारत उनका चैनल उनका इशारे सवाब, ये चक्कर में कुरान है, जबकि इन बातों से कुरान का कोई ताल्लुक नहीं है, सुन्नत रसूलुल्लाह का कोई ताल्लुक नहीं है। कुरान इल्म की किताब है, ये अमल की किताब है, ये मुर्दों के लिए नहीं है किताब, ये किताब जिंदों के लिए। आप कुरान पढ़िए, कुरान में सूरह यासीन में आयत मुबारक आती है, एक बड़ी प्यारी बात वहां कही, वमा अल्लमनाहु शिर वमा यनबगी ला, ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप शायर नहीं हैं और शायरी आपका शायर शान भी नहीं है, तो ये एक कुरान है, एक हु अल्लाह जिक्रु व कुरान को भी, ये कुरान एक नसीहत की किताब है और खुली हुई किताब है, और ये क्या है, ये युनज़िरुकुम मन कान हय्य, जो तुम में जिंदा है ना उसको होशियार करने आई ये किताब, मुर्दों के लिए नहीं, मुर्दों के लिए तो सिर्फ दुआएं मगफिरत है और बाकी जो दिनों के लिए मिसाल है, अल्लाह कुरान में आखिर मिसाल नमाज पढ़ो मुर्दे पढ़ी है, अल्लाह हुक्म दे रोजे रखो और मुर्दे रखिए, अल्लाह हुक्म दे हज करो क्या मुर्दे करिए, अल्लाह हुक्म दे के निकाह करो अल्लाह मुर्दे करिए। और फिर जिंदों के लिए किताब नाजिल की गई है, मरने के बाद तो इस किताब में क्या करे क्या नहीं करे उसके जवाब दे। हम क्या कर रहे हैं, हम मरने के बाद फिर कुरान उन्होंने पकड़ लिया, हम ये बोल रहे हैं हमको सूरत ही नहीं है कुरान की, उनको सूरत है जहाँ से आई वहीं भेजो, वहाँ कुरान कहाँ से है अल्लाह के पास से है, अगर मरने वाले कहाँ गए अल्लाह के पास जाए, ले आता वहीं भेज दो कुरान को भी, हमको नहीं होना, वो वहाँ से आई उन्होंने वहाँ चले गए इसको भी वहीं भेज दो, ये तस्वर हमारा हो गया कुरान से पूरा होगा ये हो। अब जिंदों के लिए हम नहीं पढ़ रहे हैं, हमारे अंदर कभी कहाँ से नहीं है बता दिया करने वाली है ये इंप्रैक्टिकल दुनिया में, हमने क्या कर दिया इसको मौत के बाद के लिए बख्शीश का जरिया बना दिया, एक आसान मुंगा नजर है वही काम कर रहे कुरान बख्शन आसान मुंगा है, कुरान बख्शन कुरान कितनी सस्ती किताब है जो कुरान को बख्श दे रहे हैं, आपके घर में कोई किराए से है ना उसको किराया बख्श दे क्या सा कुरान नहीं बोला आपको किराया जा रहा है परेशान है मुझे उसको किराया माफ करो उसको बख्शो, ये कुरान हम क्या कर रहे हैं वो नहीं कुरान को बख्शेंगे पहले किराया नहीं बख्शेंगे, इनकी सबसे सस्ती है जो है बख्शो बख्शो बख्शो, तो बख्शिश के तरीके ना कुरान ने दूसरे बताया है, आपको कर्जा माफ किया है तो परेशान है दे रहा नहीं सर जाओ काम कर बख्श दिया तब बोलो ना, नहीं नहीं वो नहीं हो सकता कुरान बख्शी के बगैर हम ये नहीं करें, ये जो मसला आ गया कुरान की आयत अरबी कौमी यालमून
हमने इसको अरबी में नाजिल किया है ताकि वो जान जाए अरब कौम की। उसके बाद अल्लाह फरमाता है बशीर व नज़ीर। कुरान क्या है? कुरान के दो औसाफ हैं, बशीर व नज़ीर, और रसूल के दो औसाफ हैं, इन्ना अरसलनाका शाहिदा व मुबशिरा व नज़ीरा। ए रसूल, हमने बशीर व नज़ीर आपको बताया है, और ये कुरान भी बशीर व नज़ीर है। बशीर क्या है? यानी जिनके सामने आप कुरान की बात पेश करें, उन्होंने कुरान की बात को कबूल किया और उस पर अमल किया, तो कुरान उन्हें बशारत देती है, खुशखबरी देती है आखिरत की। नज़ीरा, नज़ीर के माने डराना, वार्निंग देना, आगाह कर देना। अगर कुरान की बातें, कुरान के अहकाम सुनने के बाद अगर वो मुंह मोड़ रहा, पेट बता रहा है, अमल करने तैयार नहीं है, तो कुरान उनसे वार्निंग देती है कि एक दिन तुझे मरना है और अल्लाह के पास आना, हिसाब और किताब होगा अगर तू यहाँ पे कहीं भी नाफरमानी किया, अल्लाह की बात का इंकार किया है। वो नज़ीरा है। उनकी अक्सरियत कुरान से एराज करी, कुरान से दूर हो गई, करीब नहीं आ रही, लाइसमान, और वो कुरान सुनने के लिए तैयार। फिर आप बोलो सुनेंगे, आप झूठ झूठ के सुनेंगे, लेकिन अहकाम बोलो नहीं। कुरान बोलो, खिलाफ बोलो, खाने को बोलो, झूठ झूठ के सुनिए, लेकिन अहकाम आओगे कुरान मजीद के अहकाम सुनेंगे, क्या अल्लाह हुक्म मेरा में क्या करना क्या नहीं करना, नहीं अलग से नहीं उतरी कुरान। وَقَالُوا قُلُوبُنَا فِي أَكِنَّةٍ مِّمَّا تَدْعُونَا إِلَيْهِ وَفِي آذَانِنَا وَقْرٌ। उसके बाद क्या जवाब दिया उन्होंने? जो कुरान नहीं सुनना चाहते, कुरान का अमल नहीं करना चाहते, उन्होंने कहा وَقَالُوا قُلُوبُنَا فِي أَكِنَّةٍ مِّمَّا تَدْعُونَا। ऐ रसूल, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस किताब की तरफ तुम हमें बुला रहे हो, वो किताब हमारे दिलों के ऊपर हिलाफ छोड़े, आपकी बात हमारे दिलों के ऊपर असर अंदाज नहीं करती, हमारे दिलों में नहीं उतरती, और वो भी आदानी ना वक्रन, आप जिस किताब की तरफ आप तुम्हें बुला रहे हो, वो किताब की बातें सुनने के लिए हमारे काम में डाल रहे हो, पहले मैं सुन गया। क्या मतलब है? हकीकत में ताजा डाटा लगा लिए थे, नहीं आपके कुरान की जो बातें हैं ना, वो हमें हजम नहीं होते, हम अमल नहीं कर सकते इसको, ये जवाब है उसका। और आखिरी में यहां तक कह दिया उन्होंने, तो मिन बैना व बैनकुम हिजाब, हमारे और तुम्हारे दरमियान में पर्दा है, छोड़ दो हम। अल्फाज का इस्तेमाल किए, फअमल इन्ना आमिलून, छोड़ दो हमको अपने हाल में, हम अपनी जगह अमल करेंगे, तुम अपने कर लो। हम हमारे पास भी है ना एक किताब है, हमारी खबर का जो हम देते, कोई बात नहीं होगी, बोल वो जमा नहीं छोड़ो, आप अपना आप खुद अमल करो कुरान में, हमको नहीं बुला रहे बार इन्ना ना आमिर, हम जो कर रहे हैं उसको छोड़ो हमारे ऊपर। ये था जवाब कि है कुरान की तालीमात। और ये कुरान जो है, आप यूं समझिए, इसका जो समझक देना बहुत ड्राई है, बड़े बड़े जच्चे हजारों लाखों लोग नहीं जमा हो सकते, वाज आम भया ना ये ना मुशायरा ना नाते हो, बहुत महंगा हो, हवा दिया हुआ नहीं, किताब नहीं, आप देखिए अपनी तारीफ क्यों आए, क्योंकि कुरान जहाँ आता है ना, अल्लाह का जो कलाम है, अल्लाह की जो अजमत है, वही अजमत कुरान की है। जब शैतान पूरा क्यों रहता है? क्योंकि जिस दिन इंसान कुरान के करीब आ गया, कुरान पकड़ लिया, उस दिन शैतान की शिकस्त है। हर इंसान के साथ शैतान लगा हुआ है, मेरे साथ भी शैतान है, कि जिस दिन मैं कुरान को पकड़ लिया अमल के लिए, तो मेरा शैतान मार कर गया था। हार हो गई उसकी, लेकिन मेरे पास अगर कुरान नहीं है, कुरान का हथियार, तो फिर मेरे ऊपर हर जगह वाली है, जहां चाहे जैसा चाहे कर सकता है। हदीस में वही बात कही गई है ना, सूरह आराफ में बात आई ना, शैतान क्या बोला, सीधे रास्ते के पास आके बैठ जाऊंगा,
जो भी कुरान में करीम आएगा उसको मैं कुरान से दूर करके चलूंगा। उनके आगे से उसके पीछे से उसके आगे से उसके बाद से आगे उसको कुरान से हटा दूंगा। बोला तजद अक्सर में शाकिरीन, और कुरान के हट जाने के बाद अल्लाह को कहता है कि तू अपने बंदों को ना शुक्रा पाएगा, उनकी अक्सरियत को शुक्रगुजार नहीं पाएगा। और वही हुआ जो शैतान बोला यहां से हट गया खत्म। तो शैतान यही कोशिश किया कुरान से हटा दो, हट गए। या कुरान के करीब जो कोई आया तुमको समझ के पढ़ने नहीं दे रहा, बस ये सिरात को बुला के सूरत वो सूरत पढ़ लो आप भाग दो, तो कोई कुरान भी नहीं पढ़ते, अपना एक मामूल बना लिए वो लोग। सूरह काहफ पढ़ो, सूरह वाकिया पढ़ो, सूरह यासीन पढ़ो, ये पढ़ लो, कुरान पूरी पढ़ने की जरूरत नहीं। ये भी एक शैतान का बड़ा धोखा। अरे पूरी कुरान अल्लाह की है, तू एक ज्यादा सूरत उसमें निकाल ले तो वो भी अपने लिए अलग पढ़ रहा होगी। कहीं तू पढ़ रहा बोले तो भूख के लिए पढ़ रहा हूँ, बीमारी के लिए, अरे हिदायत के लिए नहीं पढ़ रहा हूँ मैं, परेशान हूँ इसी लिए पढ़ रहा हूँ। देखिए अब तीन चार सूरत सिलेक्ट कर लिए, कोई चक्कर में घूम रहे पूरे हम पूरे कुरान पढ़ने के लिए तैयार नहीं है, जबकि पूरी कुरान पूरा कलाम अल्लाह का है। ये नहीं कि वो सूरत ले लो, सूरत ले लो, मिठे की दुकान पर जाके वो एक डाल दो, थोड़ा ये डाल दो, अपने मन मेरा जो दिल को रहा वैसा कर दिया जो कुरान ने। ये बात कुरान में अल्लाह तआला ने कहा, फरमाए सूरह हिजर के अंदर अल्लाह फरमाते हैं, पहला रब की कसम हम जरूर उन लोगों से पूछेंगे जिन्होंने कुरान को टुकड़े टुकड़े कर दिया। रब की कसम जब हम ये लोग आएंगे हमारे पास, हम उनसे पूछेंगे कुरान में तुमने टुकड़े क्यों किया, फला फला पड़े इसके बाद छोड़ दिए। कुरान के साथ बहुत बड़ा जुल्म है, ये पढ़ लो पढ़ उसके बाकी छोड़ दो, आप पूरी किताब नहीं लाया रखी थी, कहा क्या बात बोली गई आप पढ़े तो आपको मालूम होगा सारी चीजें। इसीलिए सबसे पहली बात कुरान हम पढ़ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन आप अपना एक मामूल बना लीजिए कुरान को एक आधा घंटा आप दीजिए, आप दिन रात में जब भी आपका कोई भी टाइम है फुर्सत का उसमें कुरान आप एक आधा घंटा दीजिए, समझ के पढ़िए, तर्जुमे से पढ़िए, जो जबान आपके उसमें पढ़िए तर्जुमा। पढ़ना नहीं आता है और हमका तर्जुमा सुनिए, आप सुनिए, सुनने के लिए ना जरूरत है, लोग सुनिए आप एक ही बात। तो बहरहाल आपको आज की हमारी गुफ्तगु का जो मौजूद था क्या था, वो कुरान को समझ के पढ़ना है, तर्जुमे से पढ़ना है, पढ़ते रहना है। ये असल हमारी आज की टॉपिक थी और